अस्सलाम अलैकुम। आज हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान में आए तबाहकुन सैलाब के बारे में। ये बारिशें और सैलाब न सिर्फ बहुत से इलाकों को बहाकर तबाही पहुंचा रही हैं, बल्कि लाखों लोगों की जिंदगियों को खतरे में डाल दिया है। पाकिस्तान ग्लोबल वार्मिंग के हवाले से दुनिया में दूसरे नंबर पर है, यानी हमारे मुल्क को मौसमियाती तब्दीलियों और बढ़ते हुए दर्जा हरारत की वजह से सबसे ज्यादा खतरात का सामना है। घर टूट रहे हैं, खेत पानी में गर्क हो गए हैं और बेशुमार लोग अपनी जान बचाने के लिए मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। ये सैलाब इसी ग्लोबल वार्मिंग का नतीजा है, जिसे रोकने के लिए हमें फौरन और संजीदा इक़दामात करने होंगे। हुकूमत और अवाम को मिलकर मुतासरा अफराद की मदद के लिए हाथ बढ़ाना होंगे। अल्लाह ताला हमें ऐसी आफतों से महफूज रखे और हम सबको हिम्मत और सब्र अता फरमाए। शुक्रिया।